बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? ठीक ठाक है। आज 2025 का आखिरी दिन है और कल से 2026 में अल्लाह पाक खैर सलामती से सबको दाखिल करे और 2025 के इंतकाम पे अल्लाह पाक हर मुसलमान को नए साल में खुशहाल रखे। आपस में लड़ने, ये मेरी छोटी मुन्नी है। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, वीडियो को मुकम्मल देखिए। हफ्सा इधर आओ मुन्नी बेबी। अभी ये बच्चे देने वाली हैं तो इंशाल्लाह जैसे ही फिर होता है तो बड़ी वाली बड़ा तंग कर रही है क्योंकि मार रही है छोटों को। छोड़ दे। आ जाओ मुन्नी। माशाल्लाह बचपन कितना अच्छा होता है। हफ्सा इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, भाग के आ जाओ, भाग के आओ। क्यूट, आ जाओ। बारिश का मौसम बना हुआ है।
पानी पिए। खरगोश भी साथी है इसके। आ जाओ अफसा, अफसा आ जाओ। खेल कूद रही हैं दोनों। आ जाओ। वो गिर गई। चक्कर आ गए।